आज हम इस वीडियो में जानेंगे एक ऐसे रहस्यमय घटना के बारे में जिसे दुनिया के बड़े बड़े साइंटिस्ट भी नहीं सुलझा पाए हैं कि ऐसा क्यों होता है। दोस्तों, असम में स्थित एक ऐसा गांव है जिसका नाम जातिंगा है, जहां पर पक्षी आकर आत्महत्या कर लेती है। जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना। इसी घटना के कारण यह गांव आज सुर्खियों में बना हुआ है। आपको बता दें कि मानसून के बाद अक्सर सितंबर और अक्टूबर के महीने में पक्षियों की 44 प्रजातियां जातिंगा गांव में आती है और शाम 6 से 9 बजे के बीच ये परिंदे बिल्कुल व्याकुल हो जाते हैं। काफ़ी आश्चर्यजनक तरीके से ये परिंदे विचलित होकर मर जाते हैं। इसी कारण से जातिंगा गांव पूरे देश में प्रसिद्ध है, जिसे पक्षियों का सुसाइड पॉइंट भी कहा जाता है।